दुनिया के सबसे खतरनाक और डरावने पंछी जो किसी की भी जान ले सकते हैं। नंबर 1 कैसोवेरी बर्ड। कैसोवेरी की गिनती दुनिया के सबसे खतरनाक पंछियों में की जाती है। ये ऑस्ट्रेलिया और निगोनिया के क्षेत्रों में पाए जाते हैं। शतुरमुर्ग और एमू के बाद ये दुनिया के तीसरे सबसे बड़े पंछी है। कैसोवेरी करीब 50 किलोमीटर की रफ्तार से भाग सकते हैं। इस पंछी के हमले बहुत खतरनाक होते हैं, जिनमें कई लोगों की जान जा चुकी है। ये अपने पैरों में मौजूद खंजर जैसे नाखून से हमला करती है। नंबर 2 जानने से पहले अपना छोटा भाई समझ कर इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। नंबर 2 पेरेग्रिन फैल्कन हॉक। बाज की गिनती दुनिया के सबसे खतरनाक पंछियों में की जाती है। पेरेग्रिन प्रजाति के बाज काफी शातिर और बुद्धिमान होते हैं। इनके आंखें काफी तेज होती है। ये आसमान में शिकार पर काफी घातक हमला करते हैं। यह हमला इतना तेज होता है कि शिकार को कुछ भी समझ भी नहीं आता है।